करवाऊंगा अभी धीरे धीरे। गाइस आपको जिसका इंतज़ार था वो हमने करवा दिया और को दिखाता हूँ, आवाज़ सुनाऊँगा आपको। पहले दिखाता हूँ, छोटा पंजाब लगवाया है और टायर से बाहर आ रहा है बिल्कुल कती। आपकी ख्वाहिश थी चेंज करवाने की तो करवा दिया। और बताओ क्या क्या करवाना है? आपका भाई हर चीज़ करवाएगा। 1 महीना हुआ है इसको बस। और देख लो पूरी आवाज़ सुनाता हूँ आपको।